वाओ, हेलो। हाँ मम्मा, बेटा टेबल पर मेरा केक रखा है, उसका ध्यान रखना। पर मम्मा वो तो कहीं तुम लोग मेरा केक तो नहीं खा रहे? मुझे तो कुछ गड़बड़ लग रही है। अब क्या करे बहन? चल मेरे पास एक आइडिया है, पहले यहाँ से ऑरेंज तोड़ लेते हैं। चलो ये काफी है। चलो दूध भी मिल गया, ये भी हमें चाहिए था। सबसे पहले इस दूध को इस बड़े से बर्तन में कर लेती हूँ। अब इसके अंदर थोड़ा मैदा डालकर इसको मिक्स कर लेती हूँ। इसको बंद करके थोड़ी देर के लिए फ्रिज के अंदर रख दूंगी। मैं इनको इसके अंदर डालकर कूट लेता हूँ। चलो ये ठीक रहेगा। ये भी बनकर रेडी है, इसको इस गिलास में कर देती हूँ। बहन ये भी डालो इसमें। हाँ, और ये बनकर तैयार है। बहुत थक गई आज तो। कहाँ है ये दोनों? मम्मी तुम कब आई? पहले जाकर अपना केक देखती हूँ। एक तो लाइक नहीं किया अब तक तुम लोगों ने। इसका टेस्ट तो अलग है पर है बहुत अच्छा।